जब लगा कि सडनली अचानक एक्यूट कोल्ड कंडीशन हो गया है, एक्यूट थ्रोट इन्फेक्शन हो गया है, सभी के घर में रेड स्केच पेन, सबके घर में बच्चे जरूर होते हैं, लाल रंग की स्केच पेन जरूर रखना। इमीडिएट बेस्ड ऑन सुजोग थेरेपी, अंगूठा खोलेंगे, अंगूठे के ऊपर देखिए एक उठा हुआ हिस्सा मिलेगा। आपका नाक उठा हुआ है, चेहरा पूरा बराबर है, लेकिन नाक आपका उठा हुआ है। अंगूठे पे उठा हुआ एक हिस्सा मिलेगा। इमीडिएट उस पर क्या करना है, हमको एक लाल लकीर मार देनी है, वर्टिकल, वर्टिकल लकीर एक मार देंगे वहां पे एकदम थिक। 5 मिनट के अंदर ठीक हो जाएगा। थ्रोट में सीवियर इन्फेक्शन हो गया है, इमीडिएट हॉरिजॉन्टल, आपके थंब का फर्स्ट जॉइंट नहीं सेकेंड, जहां पे आपका बेस खत्म होता है, इमीडिएट उसके नीचे लाल हॉरिजॉन्टल लाइन मार देंगे। दैट इज योर पिट एरिया, दैट इज योर पिट एरिया। एंड 30 सेकेंड्स के लिए प्रेस करके रख देंगे, लॉन्ग प्रेस 30 सेकेंड्स। यहां पिट पे हम क्या करेंगे, 30 सेकेंड्स लॉन्ग प्रेस करके रख देंगे। जब 30 सेकेंड्स आप यहाँ पे प्रेस करके रखते हैं, कई बार होता है थ्रोट इन्फेक्शन होने से अचानक आपकी आवाज बंद हो जाती है। थ्रोट इन्फेक्शन होने की वजह से अंदर पस फॉर्म हो जाता है, टॉन्सिल एकदम से अचानक बढ़ जाएंगे, एकदम से थायराइड ग्लैंड आपका एनलार्ज हो जाता है। तो इमीडिएट क्या करना है, म्यूकस फॉर्म होते रहेगा, बार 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 आपको जाके स्पिट करना पड़ता है। तो इमीडिएट आपके नेजल पॉइंट को एंड थ्रोट पॉइंट को वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल लाइन जब आप मार देते हैं, विद इन 5 मिनट्स यू कैन सी द रिजल्ट।